वह कौन रोता है वहाँ इतिहास के अध्याय पर, जिसमें लिखा है नौजवानों के लहू का मोल है। प्रत्यय किसी बूढ़े कुटिल नीतिज्ञ के व्यवहार का, जिसका हृदय उतना मलिन जितना कि शीश वलक्ष है, जो आप तो लड़ता नहीं कटवा किशोरों को मगर आश्वस्त होकर सोचता शोणित बहा, लेकिन गई बचलाज सारे देश की। और तब सम्मान से जाते गिने नाम उनके देशमुख की लालिमा, है बचे जिनके लुटे सिंदूर से देश की इज्जत बचाने के लिए, या चढ़ा जिनने दिए निज लाल है। ईश जाने देश का लज्जा विषय, तत्व है कोई कि केवल आवरण, उस हलाहल कुटिल द्रोहाग्नि का, जो कि जलती आ रही चिरकाल से। स्वार्थ लोलुप सभ्यता के अग्रणी नायकों के पेट में जठराग्नि, विश्व मानव के हृदय निर्द्वेष में मूल हो सकता नहीं द्रोहाग्नि का, चाहता लड़ना नहीं समुदाय है, फैलती लपटें विषैली व्यक्तियों की सांसों से। हर युद्ध के पहले दुधा लड़ती उबलते क्रोध से, हर युद्ध के पहले मनुज है सोचता क्या शस्त्र ही उपचार एक अमोघ है। अन्याय का अपकर्ष का विष का गरल में द्रोह का, लड़ना उसे पड़ता मगर, और जीतने के बाद भी रणभूमि में वह देखता है सत्य को रोता हुआ। वह सत्य है जो रो रहा इतिहास के अध्याय में, विजयी पुरुषों के नाम पर कीचड़ नयन का डालता, उस सत्य के आघात से है झंझना उठती शिराएं प्राण की असहाय। सहसा पंछी पर लगे कोई अपरिचित हाथ, ज्यों वह तिल मिला उठता मगर, है जानता इस चोट का उत्तर न उसके पास है। सहसा हृदय को तोड़कर करती प्रतिध्वनि प्राणगत अनिवार्य सत्याघात की, नरका बहाया रक्त, हे भगवान मैंने क्या किया। लेकिन मनुष्य के प्राण शायद पत्थरों के हैं बने, इस दंश का दुख भूल कर होता समर आरूढ़, फिर मारता मरता विजय पाकर बहाता अश्रु है। यूं ही बहुत पहले कभी कुरुभूमि में नरमेध की लीला हुई, जब पूर्ण थी पीकर लहू जब आदमी के वक्ष का, वज्रांग पांडव भीम का मन हो चुका परिशांत था, और जब व्रतमुक्त केशी द्रौपदी मानवी अथवा ज्वलित जागृत शिखा प्रतिशोध की, तात अपने पीस अंतिम क्रोध से आदमी के कर्म लोहू से चिपड़ रक्त वेणी कर चुकी थी केश जो 13 बरस से थे खुले। और जब पविकाय पांडव भीम ने द्रोण सुत के शीश की मणि छीन कर हाथ में रख दी दया के मग्न हो 5 नन्हे बालकों के मूल्य से, कौरवों का श्राद्ध करने के लिए या के रोने को चिता के सामने, शेष जब था रह गया कोई नहीं, एक वृद्धा एक अंधे के सिवा। और जब तीव्र हर्ष नाद उठकर पांडवों के शिविर से घूमता फिरता गहन कुरुक्षेत्र की मृतभूमि में लड़खड़ाता सा हवा पर एक स्वर निस्सार लौट आता था भटक कर पांडवों के पास ही, जीवितों के कान पर मरता हुआ और उन पर व्यंग्य सा करता हुआ, देख लो बाहर वहाँ सुनसान है, सालता जिनका हृदय में लोग वे सब जा चुके। हर्ष के स्वर में छिपा जो व्यंग्य है, कौन सुने समझे उसे, सब लोग तो अर्ध से हो रहे आनंद से, जय सुरा की सनसनी से चेतना निस्पंद है। किंतु इस उल्लास जड़ समुदाय में एक ऐसा भी पुरुष है जो विकल, बोलता कुछ भी नहीं पर रो रहा, मग्न चिंतालीन अपने आप में। सत्य ही तो जा चुके सब लोग हैं, दूर ईर्ष्या द्वेष हाहाकार, मर गए जो वे नहीं सुनते इसे, हर्ष का स्वर जीवितों का व्यंग्य है। स्वप्न सा देखा सुयोधन कह रहा, ओ युधिष्ठिर सिंधु के हम पार हैं, तुम चिढ़ाने के लिए जो कुछ कहो, किंतु कोई बात हम सुनते नहीं, हम वहाँ पर हैं महाभारत जहाँ, दिखता है स्वप्न अंतः शून्य सा, जो घटित सा तो कभी लगता मगर अर्थ जिसका अब न कोई याद है। आ गए हम पार तुम उस पार हो, यह पराजय या कि जय किसकी हुई, व्यंग्य पश्चाताप अंतरदाह का, अब विजय उपहार भोगो चैन से। हर्ष का स्वर घूमता निस्सार सा लड़खड़ाता मर रहा कुरुक्षेत्र में, और युधिष्ठिर सुन रहे अव्यक्त सा एक रव मन का कि व्यापक शून्य का। रक्त से सिंचकर समर की मेदिनी हो गई है लाल नीचे कोस भर, और ऊपर रक्त की खरधार में तैरते हैं अंगरथ गजबाज के। किंतु इस विध्वंस के उपरांत भी शेष क्या है, व्यंग्य ही तो भाग्य का। चाहता था प्राप्त में करना जिसे, तत्व वह करगत हुआ या उड़ गया, सत्य ही तो मुष्टिगत करना जिसे, चाहता था शत्रुओं के साथ ही उड़ गए वे तत्व मेरे हाथ में, व्यंग्य पश्चाताप केवल छोड़कर।
यह महाभारत प्रथा निष्फल हुआ। उफ, चलित कितना गरलमय व्यंग्य है। 5 ही असहिष्णु नर के द्वेष से हो गया संहार पूरे देश। द्रौपदी हो दिव्य वस्त्रालंकृता और हम भोगे अहममय राज्य। पुत्रपतिहीना इसी से तो हुई कोटि माताएं करोड़ों नारियां। रक्त से छाने हुए इस राज्य को वज्र हो कैसे सकूंगा भोग में। आदमी के खून में यह है सना और है इसमें लहू अभिमन्यु का। वज्र सा कुछ टूट कर स्मृति से गिरा, तब गए कौन्तेय दुर्वह भार से। तब गई वह बुद्ध जो अब तक रही, गूंजती कुछ तत्व रण के भस्म में। भर गया ऐसा हृदय दुख दर्द से, बेनिया बुद्ध नहीं उसमें उठा। खींच कर उच्छ्वास बोले सिर्फ वे, पार्थ मैं चाहता पितामह पास हूँ। और हर्ष नाद अंतः शून्य सा लड़खड़ाता मर रहा था वायु में। धन्यवाद।